बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम मनम होम रेमेडी चैनल में खुश आमदीद। आज बात करते हैं गर्मियों में होने वाली खांसी के मुतल्लिक। सर्दियों में तो खांसी की परेशानी होती है, लेकिन जो गर्मियों में खांसी का मसला बन जाता है, चाहे वो बलगमी खांसी हो चाहे वो खुश्क खांसी हो, जब गला पक जाता है गर्मी की वजह से, ठीक है, जिसे कहते हैं तालू गिर जाता है, गले में ऐसे मिर्ची लगती है, तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी बताऊँगी। गर्मियों में ऐसी रेमेडी का इंतखाब करना चाहिए, ऐसी रेमेडी यूज़ करनी चाहिए जो आपको गर्मी ना करे। अगर आप गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करते हो तो इससे और गर्मी हो जाएगी और गला और ख़राब होगा। तो हमें ऐसी रेमेडी का इस्तेमाल करना है जिससे हमें गर्मी होने की बजाय जिससे आपका गला बेहतर हो सके, ठीक है। तो इसके लिए हमें जो ज़बरदस्त चीज़ चाहिए वो है अदरक। जी हाँ, अदरक हर घर में मौजूद होती है। आप थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लें, मीडियम साइज़ का ले लो, उसको छील कर कद्दूकश कर लो। कद्दूकश करने के बाद उसको छन्नी की मदद से या मलमल के कपड़े से छान कर उसका रस निकाल लीजिए, या आप ग्राइंडर में डाल के उसको ग्राइंड करके उसका जब पेस्ट बन जाएगा उसका रस निकाल लो। ले लो अदरक का रस, या 1 चम्मच भी ले सकते हो, ठीक है। और उसमें आधा चम्मच ही वैसे काफ़ी होगा एक वक्त के लिए। उसमें थोड़ा सा आप मिला लो शहद, आधा चम्मच शहद मिला लो। खालिश मिला लोगे तो सोने पे सुहागा वाली बात होगी। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करें तो ये थोड़ा गाढ़ा पेस्ट होगा। इसमें आप 1 से 1.5 चम्मच 2 चम्मच पानी का मिला लें, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी मिलाकर भी इसको पतला नहीं करना। इसको अच्छी तरह मिक्स कीजिए। अब इसको आप सुबह नहार मुँह ले लीजिए। यकीन मानिए इसको पीते ही खांसी गला ठीक हो जाएगा, ठीक है। खांसी भी ठीक हो जाएगी आपकी। इसे आप दिन में 2 मरतबा भी यूज़ कर सकते हैं। इसको लेकर कुछ भी आपने खाना पीना नहीं। रात को सोने से पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको बताऊँ, आप लोग कफ सिरप जो यूज़ करते हो ना, तो उसकी बजाय अगर आप घरेलू ये रेमेडी यूज़ कर लेते हो ना, तो इंशाल्लाह आपको दुगना फ़ायदा होगा और परमानेंट फ़ायदा होगा। इसको यूज़ कीजिए और अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कीजिएगा। बेहद फ़ायदेमंद रेमेडी है, ये आपको बहुत फ़ायदा देगी। ये हमारे बताए हुए टोटके नहीं, बल्कि ये जो हमसे पहले बुज़ुर्ग लोगों के बताए हुए नुस्खे हैं, ठीक है। ये पहले ज़माने में यही टोटकों की मदद से